राधे राधे। श्री हरिदास। दोस्तों, सच में ये 2022 की घटना है, ये अगस्त महीने की घटना है। और मेरे साथ तो ये हमेशा होता रहता है कि लड्डू गोपाल कोई न कोई लीला हमारे साथ करते ही रहते हैं। मतलब बात समझ लीजिए कि उन दिनों की है कि मतलब जब मैं इनको एक बार सुला रही थी, और ये मतलब कि उस दिन क्या हुआ कि इतना ज़्यादा मैं मतलब थक चुकी थी ना, क्योंकि हमारे भी 2 बच्चे हैं और सुबह से शाम उनको टिफ़िन बनाना, तैयार करना, मतलब इतना काम होता है। उसके बाद मेरे 2 लड्डू गोपाल हैं, उनको स्नान करना, उनकी सेवा करना, उनको शाम को सुलाना, मतलब इतनी बिजी लाइफ होती है। उसमें से हमें प्रभु की भक्ति करने के लिए अलग से जो समय हम निकालते हैं ना, वो अलग ही अनुभव होता है, सुखद अनुभव होता है। तो हुआ यूँ कि मतलब मैंने जब रात में इनको मतलब कि सुला दिया, जैसे कि सबसे पहले मैं क्या करती हूँ कि मैं खाना वाना तो इनका पहले ही बना लेती हूँ। 8 बजे मैं इनको सुलाती हूँ। 8 बजे मैं इनको भोजन मतलब खिला के, इनका पूरा शरीर पोंछ के, इनका वस्त्र बदल के, इनको मैं 8 सवा 8 बजे हर हाल में सुला देती हूँ। तो उस दिन मैं इतना थक गई थी कि मतलब मैंने इनको 8 बजे ही सुला दिया। और उसके बाद मैं भी बच्चों को सुलाया, क्योंकि सुबह सुबह क्या था कि लेट होता रहता है, 8 बजे बच्चों को स्कूल भी भेजना रहता है। तो उस मतलब मेरी थोड़ी तबीयत उस समय सही नहीं लग रही थी, तबीयत मुझे फीवर जैसा लग रहा था। इस वजह से ना मतलब मैं ऐसा दवा खाई और ऐसा सोई ना कि सुबह मेरी नींद ही नहीं खुल रही थी। और उसके बाद मैं मतलब सपने में मैं क्या देख रही हूँ कि आप मतलब मुझे अभी भी लग रहा है कि सच में वो सपना था या हकीकत था। वो भी मैं कब देख रही हूँ, जिस टाइम के मुझे मैं उठ के सारे काम करना शुरू कर देती हूँ और लड्डू गोपाल को मैं जगा देती हूँ। तो मतलब मुझे ऐसा लगा कि उस टाइम मतलब ऐसे तो मैं 5:30 बजे उठ जाती हूँ, लेकिन उस दिन क्या हुआ, 5:30 बजे का अलार्म बजा, मैं नहीं उठी। 6 बजे, सवा 6 बजे, 6:30, मतलब मैंने 3-4 अलार्म लगाए हैं कि अगर एक में मैं नहीं उठ पाती हूँ तो 2 में तो मैं उठ ही जाऊँगी। तो हुआ यूँ कि मतलब मैं सपने में क्या देख रही हूँ कि लड्डू गोपाल जी जग गए हैं और वो बिस्तर पर बैठे हुए हैं। और मुझसे ऐसा लग रहा है कि जैसे कि कोई बालक आके मेरे बिस्तर पर बैठ गया हो और वो मुझे झकझोर रहा हो और ऐसा बोल रही, मैया उठो, सुबह हो गई, जागो, उठो मैया, मुझे जगाओ, मेरा समय हो गया है, मुझे स्नान कराओ। अब मैं इतना डर गई, मतलब होता ना कि कोई ऐसा सपना, कभी कभी आप लोग को भी ऐसा आ जाता है कि इंसान डर ही जाता है सच में। मतलब अब सच में मतलब वो अब वो बालक में मतलब हमसे कई बार वो बोल रहा है कि मैया उठो, मुझे स्नान करना है, उठो उठो उठो, ऐसे मतलब बार बार ऐसा आवाज़ आ रही थी ना, ऐसा लग रहा था ना सच में, मतलब इतना हकीकत वो लग रहा था कि मैं क्या बताऊं। उसके बाद जब मेरी सच में नींद खुली, मतलब 5 मिनट तो मुझे कुछ समझ में ही नहीं आया कि ये सच था या झूठ था या मैं क्या देख रही थी। मतलब मुझे अपने ऊपर ही नहीं विश्वास हो रहा था कि मैं क्या कर रही हूँ। तो 5 मिनट बाद जब मैंने थोड़ा धीरे धीरे मुझे समझ में आया, तो मैंने घड़ी देखा तो उस समय 7:30 बज रहा था। मुझे मतलब इतना ख़राब लगा कि अरे मतलब ये क्या हुआ। एक तो मेरी तबीयत नहीं सही थी। हे भगवान, ये क्या हो गया मेरे प्रभु जी, आज तो इतना देर तक सोए रह गए। अभी तो बताओ मैं उठी हूँ, कब उनको जगाऊंगी, क्योंकि अब बच्चों को भी टिफ़िन में इतना लेट उनको स्कूल भेजना, मतलब मुझे तो इतना वो लगने लगा कि मैं इतना जल्दी कैसे सब कुछ कर पाऊँगी। तो सबसे पहले तो मैंने ब्रश वश करके सबसे पहले तो जो काम किया, चाहे जैसे बच्चों को जगा के, मतलब मुझे बिना नहाए ही उस समय टिफ़िन बनाना पड़ा बच्चों को, क्योंकि बहुत ज़्यादा लेट हो रहा था। और मैंने उनको बना के जैसे तैसे मतलब 7:45 सवा 8 बजे भेज दिया। अब मतलब इतना ख़राब लगता है, क्योंकि होता क्या ना कि मैं हूँ, मेरे हस्बैंड है, वो भी ऑफिस में चले गए या उनका भी 9 बजे से ऑफिस शुरू हो जाता है, वो इतना कर नहीं पाते हैं। जो करना रहता है मुझे ही करना रहता है। अब 7:15 हो गया, करते करते उस टाइम तो सच में वो लड्डू गोपाल जैसे सोते रह गए। 9 से 9:30 बज गया। मतलब मैं नहा के आऊँ तब तो भगवान को जगाऊँ।
उस टाइम मुझे इतना ख़राब लगा था कि मैं क्या बताऊँ, मतलब लेकिन मैं क्या करूँ, मैं भी मजबूर थी। अब मन तो कर रहा था कि सच में बालक है, इनको जाके ना बिना नहाए ही मैं एक बार उठा के बैठा दूँ। लेकिन अपने मन को मैं बहुत ज़्यादा कंट्रोल किया, क्योंकि मुझे लगता है कहीं न कहीं बालक तो हैं ही, लेकिन ये मेरे प्रभु हैं, कृष्ण भगवान हैं, पूरे दुनिया के पालन करता है। तो थोड़ी-सी साफ-सफाई का तो ध्यान हमें रखना ही पड़ेगा। तो फिर मैंने इनको 9:30 बजे लगभग जगाया, फिर काफ़ी लेट हो गया, अपने को ही अच्छा नहीं लग रहा था, लेकिन क्या करूँ, मेरी तबीयत भी नहीं सही थी, मुझे फ़ीवर आ रहा था, इस वजह से मैं ऐसा नहीं कर पाई। फिर मैंने इनको स्नान कराया, भोग लगाया, इनका श्रृंगार किया, तब जाके मेरे मन को शांति मिली। तो दोस्तों, अगर आप लोग के साथ भी ऐसा, अगर आपने लड्डू गोपाल को रखा है, कुछ आपके साथ भी ऐसी लीला होती है, तो आप हमारे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। राधे राधे, श्री हरिदास, राधे राधे।